हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल एंट्रेंस प्रेप एकेडमी। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही लगभग 12 से 1 के बीच ये डीएसएसबी की वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिस आया है। आप यहाँ देख सकते हैं, ये 24 अगस्त का नोटिस है। ओके, और ये किस रिगार्डिंग है इसको देखते हैं। ये है कंडक्टिंग ऑफ स्किल टेस्ट फॉर जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट, पोस्ट कोड 802/24। ठीक है, तो जो पोस्ट कोड है हमारा 802/24, जिसका स्किल टेस्ट होना है जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का, उसका जो शेड्यूल है उसके बारे में बताया गया है। ठीक है, आगे देखते हैं। द स्किल टेस्ट ऑफ शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स फॉर पोस्ट ऑफ जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट। ओके, पोस्ट कोड क्या है हमारा 802/24, विल बी हेल्ड। यहाँ पे आपको वेन्यू बताया गया है कि कहाँ पर आपका ये जो स्किल टेस्ट है कंडक्ट कराया जाएगा। तो वेन्यू है आपका इंद्रप्रस्था इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दिल्ली। ओके, ओखला इंडस्ट्रियल एरिया, फेज 3, नियर गोविंदपुरी मेट्रो स्टेशन, न्यू दिल्ली। ओके, बाकी ये पूरा एड्रेस दिया हुआ है। ओके, आगे चलते हैं। अच्छा, ये हमें दो एड्रेस दिए हुए हैं यहाँ पे। एक दिल्ली, ये 1120 दिया हुआ है, नेताजी सुभाष यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी ईस्ट कैंपस, गीता कॉलोनी, न्यू दिल्ली। तो यहाँ पे हमें दो वेन्यू दिए हुए हैं। वो आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें आपको मेंशन होगा कि कौन से पर आपका स्किल टेस्ट होने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो स्किल टेस्ट हमारा कौन से दिन होने वाला है, कौन से डेट पर होने वाला है। तो ये हमारा है पोस्ट जान लेते हैं पहले जो हमने जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का है। ये डिस्ट्रिक्ट सेशन कोड, ठीक है, कोर्ट डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोड, फैमिली कोड्स। ठीक है, ये आपका है। तो इसमें जो डेट है आपकी 7 सितंबर है। ठीक है, सबसे पहला जो स्किल टेस्ट है वो 7 सितंबर को होने वाला है और लास्ट जो है 28 सितंबर को होने वाला है, सैटरडे को। 3 शिफ्टों में होंगे सारे स्किल टेस्ट आपके। ओके, टाइमिंग देख लीजिए। फर्स्ट शिफ्ट का आपका ये 45 मिनट का ये है, देन 45 मिनट का ये है, देन 45 का आपका ये है। ओके, तो ये था आपका नोटिस। जो भी बच्चे स्किल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं उसमें लगे रहें, अच्छे से तैयारी करें और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और जो भी बच्चे हैं जिनका स्किल टेस्ट है उनके बीच इस नोटिस को जल्दी से जल्दी शेयर करें ताकि उन्हें ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।